भाई तेरे लिए क्वेश्चन है। मुझे पता है आंसर दूंगी नहीं तो गाड़ी में बिठाएगा नहीं। और पिछली बार जो तूने मुझसे सवाल किया था ना, माचिस तो ऑप्शन में ही नहीं था, लोग कमेंट कर रहे हैं। अरे अब की बार तेरे को ऑप्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतना आसान क्वेश्चन है। चल ये बता, आधा कटा हुआ सेब किस जैसा दिखेगा? आधा कटा हुआ सेब हाँ, दिल की तरह दिखेगा। नहीं, रुक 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 दिल की तरह सेब? रुक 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 फेफड़ो नहीं, जो यहाँ पे गुचमुच होता है, आतड़ी, आंतड़ियाँ ऐसी ऐसी नहीं दिखती हैं, ऐसी यूं। किडनी, जो भी है मतलब, रुक जा। अरे माही यार कितना जीरो है तेरा IQ लेवल। आधा कटा हुआ सेब दूसरे आधे कटे हुए सेब की तरह दिखेगा। अरे यार चल कोई नहीं, आ जा तू। अरे चल चल, कहाँ जा रही है? IQ लेवल 0 है ना मेरा, मेरे साथ मत बैठ वरना तेरा भी 0 हो जाएगा। अरे कुछ नहीं होता, चल छोड़, आजा आजा आजा। आज तो इसकी बहुत बुरी बेइज्जती हो गई।